Very recently, I finished watching the famous web series of Harshad Mehta's story, Scam 1992. This was the very first time where I came to know about the Harshad Mehta's character and the banking system of those days. And despite of those actual facts, there is a lot to learn from the story. And I'm a strong believer of whatever you see or whatever you do, there is a learning from those things. And as a storyteller, it becomes my responsibility to share those learnings with you all, which was, is, and will be applicable in the future as well. So let's get started. But before we move to the actual content, do hit that subscribe button and press the bell icon if you are watching me for the first time. Hello friends, this is Prajwal Gaikwad and you are watching the series of my motivational videos, Meaningful Life, where we help to be you you want to be. You might be or might not be knowing about the character of Harshad Mehta, but let me brief you about the story. A small middle class guy born in Rajkot, Gujarat, having a little bit of stay in Raipur, Chhattisgarh, then moved to Mumbai, a Bombay of those days. Having a small unsuccessful textile business of his father, mean to say not that much good financial background. But being a Gujarati guy, business mind was always there. But with the failed family business, there was strong no from his father. Right from the childhood, Harshad wanted to be a rich and famous, but how to be so, he didn't know until he worked as a jobber in Bombay Stock Exchange just to know about the functioning of the stock market. And then the story begins. An ambitious and a visionary guy on the way of his dreams had a clear idea in his mind. That job वगैरह करके तो कोई पैसे बनेंगे नहीं, पैसा कमाने के लिए तो मार्केट में उतरना ही पड़ेगा. By that time, he got a clear idea about the market and the functioning of the banking system. He apparently picked those loopholes in the banking system and started using that money to manipulate the stock prices. In few years, Harshad Mehta was the king of the market and was known by the name Big Bull. Amitabh Bachchan of the stock market and his company Growmore gave a huge returns to his clients. Harshad bhai ke ek tip pe pura market bhagta tha. Jis stock pe ungli rakho, us stock ki price aasman chhuti thi. Harshad bhai na raj ma, market maja ma. Everything was perfect until the Times of India journalist Ms. Sucheta Dalal discovered how Harshad Mehta runs his business. Aur story mein twist aa jata hai. The golden days of Big Bull and his business turns out to be the biggest financial scam of Indian economy. Everything changed into nothing. Market collapsed. Those who believed in Harshad and invested in his stock becomes bankrupt and many of them committed suicide. There were 630 civil cases and 72 criminal cases on the Harshad. The life was changed for him. Zindagi ekdam arsh se farsh par. इनकम टैक्स रेड, सीबीआई रेड, कोर्ट, बेल, जेल, बस इसी में जिंदगी चल रही थी. एक के बाद एक केसेस, हियरिंग, जेल, बेल एंड अगेन जेल. फॉर टू इयर्स हर्षद मेहता वाज बैंड फ्रॉम द स्टॉक मार्केट. बट अगेंस्ट ऑल ऑड ही स्टूड अप अगेन. द नेम हर्षद मेहता वाज अगेन इन द मार्केट. लेकिन इस बार डिस्पाइट ऑफ हिज कंप्लीट ट्रांसपेरेंसी ही गॉट ट्रैप्ड. This was year 2001. He was jailed और वहीं पे हार्ट अटैक की वजह से उसकी मौत हो जाती है. And when he died, there was 26 civil cases pending against him. Friends, he never robbed someone's money. In fact, gave the huge returns to his clients. Then ऐसी क्या गलतियां हर्षद मेहता ने अपने लाइफ में की, या फिर हर्षद मेहता की इस कैरेक्टर से हमको क्या सीख मिलती है? Let's have a look. The first one is having a vision, the dream of becoming a rich, जो कि हर एक इंसान बनना चाहता है. लेकिन हर्षद मेहता के कैरेक्टर में जो स्पार्क दिखाया गया है वो काबिले तारीफ है. स्टॉक मार्केट के बारे में कुछ ना जानते हुए भी केवल उसे समझने के लिए उन्होंने एक जॉबर की मामूली सी नौकरी कर ली. That shows the eagerness to learn. दोस्तों सपने तो हर कोई देखता है, लेकिन उसे पाने के लिए मेहनत और लगन ना हो तो वह सपने सपने ही रह जाते हैं.
वन ऑफ द मोस्ट फेमस डायलॉग फ्रॉम द सीरीज, रिस्क है तो इश्क है. यू नो गाइज, डिस्पाइट ऑफ नोइंग द पाथवे टू बिकम अ रीच एंड सक्सेसफुल, वी गाइज एंडेड अप इन डूइंग नथिंग. शेयर मार्केट हो या पर्सनल लाइफ, एक सिंपल सा फॉर्मूला है, हायर द रिस्क हायर द रिटर्न्स. हालांकि शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करते समय आपको आपके रिस्क एपेटाइट को समझना बहुत जरूरी होता है, लेकिन आपकी पर्सनल लाइफ की सफलता आपके छोटे छोटे से डिसीजन के ऊपर निर्भर करती है. यहां पे सक्सेस पाने के लिए आपको आउट ऑफ द कॉन्टेक्स्ट सोचना तो पड़ेगा ही, कंफर्ट जोन से बाहर निकलना पड़ेगा, जोखिम लेनी पड़ेगी. अगर आप लाइफ में सक्सेसफुल होना चाहते हो तो यह बात ठान लो लाला, सबसे बड़ा जोखिम तो जोखिम ना लेने में है. दोस्तों आज आपको मेरी एक बात माननी ही पड़ेगी, मेरी इस बात से एग्री करना ही पड़ेगा कि आप आज जो भी कर रहे हो या करना चाहते हो वो आप खुद की और आपके परिवार की खुशहाली के लिए ना. ये मेहनत ये भाग दौड़ किसके लिए, ताकि मेरा कल आज से बेहतर हो, इसी के लिए ना. बट माई फ्रेंड, विद दिस रैपिडली ग्रोइंग वर्ल्ड, वॉट एवर कन्वेंशनल ट्रेडिशनल मेथड्स वी वेर यूजिंग आर नॉट गोइंग टू लास्ट फॉर द डेज. दुनिया इतनी तेजी से बदल रही है कि हम और आप सोच भी नहीं सकते. तो इस भागती दुनिया में खुद को बने रहना है तो आपको कुछ आउट ऑफ द कॉन्टेक्स्ट सोचना पड़ेगा, नया कुछ ट्राई करना पड़ेगा, जोखिम उठानी पड़ेगी. आखिर हो के होगा क्या सक्सेस या फिर फेलियर? आखिर सक्सेस है क्या? फेलियर के बाद का चैप्टर. फ्रेंड्स, सर्टनली देर आर लॉट ऑफ थिंग्स टू लर्न फ्रॉम द कैरेक्टर ऑफ हर्षद मेहता, बट इसका मतलब ये नहीं कि मैं आपको हर्षद मेहता के कैरेक्टर को आइडलाइज करने के लिए बोल रहा हूं. जी नहीं, बिल्कुल नहीं. दिस आर द लर्निंग्स विच आई वॉन्टेड टू शेयर विथ यू ऑल. एंड द लास्ट रादर मोस्ट इंपॉर्टेंट लर्निंग फ्रॉम द स्टोरी इज कि आप जो भी काम कर रहे हो, टू बी अ सक्सेसफुल, टू बी अ रिच, दैट शुड बी अ इथिकल वन. If you have watched the Scam 1992 series, the end of the story leaves behind a lot of things to learn. Success, money making, becoming rich is only fruitful when you do it in ethical and sincere way. As of now, there is no shortcut to be a successful, to be a rich, and nor it will be. Paisa kamana koi buri baat nahi, lekin buri tarike se kamaya hua paisa aapko dhang se jeene kya marne bhi nahi dega. भगवान ने ये इकोसिस्टम इतने ब्यूटीफुली तरीके से डिजाइन की है ना कि आपके बुरे कर्म का भुगतान आपको किसी ना किसी तरीके से तो करना ही होगा. इट्स ऑल अबाउट कर्मा एंड इट इज ऑल लिंक्ड. दोस्तों और एक बात बता दूं, हैप्पी लाइफ और सक्सेसफुल लाइफ को आप कभी पैसों से मत जोड़िए. बस एज एन इंडिविजुअल इसके बारे में सोचिए कि मैं अपने स्किल सेट्स को कैसे बढ़ा सकूं, खुद को अपग्रेड कैसे कर सकूं, और उसके उपरांत ये भी मत सोचिए कि मेरे पास पैसा कहां से आएगा. गॉड हैज मेड ऑल द अरेंजमेंट्स फॉर यू, ही विल गिव यू व्हाट यू विल डिजर्व. कहते हैं ना कि औकात से ज्यादा आपको कुछ नहीं मिलता, आपकी औकात डिसाइड करती है कि आप कितना कमा सकते हो. तो दोस्तों पैसों के बारे में मत सोचो, आपकी औकात किस तरीके से बढ़ सकती है इसके ऊपर काम करो. दोस्तों आपको मेरी ये कोशिश अच्छी लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजिए. आपकी एक एक लाइक एक एक कमेंट मुझे मोटिवेट करती रहती है इस तरीके के नए नए वीडियोस बनाने के लिए. और आपको ये वीडियोस की लर्निंग्स किसी फ्रेंड्स या फैमिली मेंबर के लिए काम आ सकती है तो प्लीज इसे शेयर कीजिए. और आप मेरी इस चैनल में पहली बार ही आए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ये नोटिफिकेशन बेल दबाइए सो दैट मेरे नए नए वीडियोस आपकी पास डायरेक्टली पहुंच सके. यू कैन ऑल्सो फॉलो मी ऑन फेसबुक, इंस्टाग्राम एंड ट्विटर. सो दैट्स इट फॉर द डे गाइस, दिस इज प्रज्वल गायकवाड़ साइनिंग ऑफ. थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड स्टे मोटिवेटेड.